आज हम कर रहे हैं न्यू व्लॉग स्टार्ट। तो गाइस देख सकते हैं आप, मेरा भाई भी है। गाइस ये मेरा भाई है और ये मेरी बहन है। तो गाइस ये है मेरी बहन। और गाइस आज दूसरा व्लॉगर भी आया है। गाइस छोटा व्लॉगर। गाइस ये भी अभी बस वीडियो स्टार्ट करने वाला है। तो गाइस अभी हम आपको दिखाएंगे चंबा का व्यू। और गाइस अभी यहाँ पर लैंडस्लाइड हुई है। ये पहाड़ है हमारे घर के सामने, एकदम पहाड़ है। गाइस देख सकते हैं आप, यहाँ पर लैंडस्लाइड हुई है। गाइस वहाँ देख सकते हैं व्लॉगिंग चल रही है। गाइस हमारे यहाँ पर आज बारिश हुई थी और आज गाइस यहाँ पर धूप बहुत है। गाइस आप देख सकते हैं। तो गाइस इनकी व्लॉगिंग स्टार्ट हो चुकी है। गाइस मेरी बहन व्लॉगिंग करवाने में हेल्प करा रही है। गाइस वो देख सकते हैं आप कितना ज़्यादा गाइस चंबा की वादियाँ। गाइस ये देख सकते हैं कितनी फोग है। और गाइस बस चलते हैं। और ये हमारा है गाइस, हमारा लंच है। और आप देख सकते हैं। और गाइस ये हमारा सामने गुरुद्वारा, वो सामने हमारा गाइस गुरुद्वारा है। और गाइस आप देख सकते हैं ये हमारा घर है। तो गाइस यहाँ पर थोड़ी देर पहले बहुत तेज 2 दिन से बारिश चल रही थी लगातार। अभी गाइस बंद हो चुकी है अभी भी, लेकिन थोड़ी थोड़ी चल रही है। गाइस हमारा दूसरा लैंड कैसे भरा हुआ है पानी में। गाइस देख सकते हैं आप कितना ज़्यादा भरा हुआ वो है हमारा पूरा घर, आप देख सकते हैं। और ये हमारा गाइस ये देख ही सकते हैं छपरी व्लॉगर। गाइस हमारे यहाँ पर रेड अलर्ट किया है क्योंकि यहाँ पर बहुत बारिश थी रात को भी। और गाइस अगर आपको सही से दिख रहा हो वो गाइस 3 टावर है। वहाँ पर एक खजियार नाम की जगह है, वो बहुत ज़्यादा अच्छी है, मतलब ऐसे टूरिस्ट प्लेस है। तो गाइस ओके बाय, हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में। गाइस अगली वीडियो में मिलते हैं, बाय।